हाय दोस्तों, कैसे आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि सब अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो जो है वो ट्यूबलेस टायर के ऊपर है, जिसमें साइड कट लगा हुआ है। तो आइए उसमें पेस्ट लगाते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं इसमें साइड कट लगा हुआ है। अब इसको हम अंदर से घिसाई करेंगे, उसके बाद फिर पैच लगाएंगे। सबसे पहले इसमें हम मार्क करने जा रहे हैं। पैच को इस तरह पहले रख के मार्क करें। तो देख सकते हैं इसको हम घिसाई करने जा रहे हैं। देख सकते हैं ये हमारा घिस चुका है और अब इसमें सिलेशन लगाएंगे। देख सकते हैं इसमें सिलेशन लगाएंगे। सिलेशन लगाने के बाद 5 मिनट इसको सूखने के लिए देंगे। सूख जाने के बाद फिर इसको हम पैच लगाएंगे। सिलेशन लग चुका है तो 5 मिनट सूखने देते हैं। उसको फिल कर देंगे। शेयर करें।